हेलो गाइस, ये देखो बड़ा सा ट्रक कितने सारे एनिमल लेके आ रहा है। वाह, ये देखो। ओ, ये सबको उतार रहा है। देखो गाइस, कौन? ओ, ये गैया है, टाइगर भी है, हर्स भी है, वाह, ऊंट भी है, ये हिरन, सीप, गंडा, सब कुछ है गाइस। ये देखो, वाह, ये देखो, फिर से आ गया बड़ा सा ट्रक। ये देखो क्या लेके आया है। वाह, उतार रहा है गाइस। ये देखो, ओ, छोटा जेसीबी, छोटा रोलर, छोटा मिक्सचर मशीन। वाह, इतने सारे लेके आया है। वेरी गुड। ये देखो, छोटा जेसीबी, छोटा रोलर, वाह, छोटा मिक्सर, छोटा डंपर, सब कुछ लेके आ गया है। वाह, ये देखो, छोटा जेसीबी जा रहा है गाइस। ये वाह, कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, छोटा मिक्सर, वाह, कितना प्यारा है गाइस। वाह, ये देखो, फिर से आ गया छोटा जेसीबी। ये देखो, छोटा डंपर, वाह, ब्यूटीफुल। ये देखो, वाह, कितना कितना प्यारा लग रहे हैं गाइस। ये देखो, छोटा रोलर, वाह, ब्यूटीफुल। ये देखो, ये भी बहुत अच्छा दिख रहा है गाइस, जिसका नाम मुझे पता नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना, जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अभी कीजिए सब्सक्राइब। ये देखो, वाह, कितना प्यारा प्यारा खिलौना है गाइस, कितना छोटा छोटा व्हीकल है। ये देखो, जेसीबी आ गया। वाह, ये देखो, अभी एक एक को लेके बड़ा डंपर में फिर रखेगा। वाह, कितना प्यारा दिख रहा है। ये देखो गाइस, हो गया है। जल्दी जल्दी वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखो, ओ, और एक रह गया था, इसको भी ले लिया साथ में। वाह, ब्यूटीफुल। ये देखो, जेसीबी और उसका भाई। ये देखो, डंपर, दोनों जा रहे हैं गाइस। ये देखो, जेसीबी डंपर को प्यार कर रहा है गाइस। ये वाह, ये देखो, ओ, वीडियो को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लो गाइस। Goodbye.